हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब। आप सबका स्वागत है फिर से हमारे चैनल विद श्रेयांश में। तो आज हो चुकी है फिर से एक नए दिन की शुरुआत। और अभी मैं आ गया था बालकनी में। बहुत अच्छा मौसम है आज, पूरा बादल छाए हुए हैं। दिखाता हूँ आपको, ये देखिए पूरा बादल छाए हुए हैं। आज का मौसम बहुत ही अच्छा है, मज़ा आ रहा है आज। तो चलिए नीचे चलते हैं। तो नीचे आ गया हूँ मैं। गाड़ी भी बनवाने जाएंगे, उससे पेट्रोल लीक हो रहा था तो उसको भी सर्विस के लिए छोड़ देंगे। और ये हमारा पल्सर खड़ा है, इसको भी बनवाने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए हल्की हल्की बारिश भी चालू हो गई, मौसम का बताया था आपको। तो गाइस अब हम वंदना बाजार जा रहे हैं, जी रोड पहुंचने ही वाले हैं बस। तो हम वंदना बजाज के सर्विस सेंटर आ गए हैं। आपके लिए अपने मैकेनिक को बुलाते हैं, राम भैया को, उसके बाद इसको दिखाते हैं। तो हमारे राम भी आ गए। नमस्कार, कैसे हो? बढ़िया है, सुनाओ। ये बस सर्विसिंग। पूरा रात में कल पता नहीं नीचे से पेट्रोल लीक हो गया इसका। पेट्रोल की टक्कर? हाँ, नीचे से गिरा है, पूरा नीचे इंजन तरफ से, सॉकअप से, और इससे पूरा ऑयल गिर रहा है। ऑयल लीकेज हो रहा है। हाँ, लीकेज हो रहा है। ठीक है, छोड़ दो, डाल दो अंदर। डाले। हाँ। तो ये गाड़ी अंदर लाके खड़े कर दिए, वंदना बजाज पीछे साइड। ये यहाँ तो वंदना बजाज सर्विस। दोनों से कब तो ऐसे एक तरफ से लीक हो रहा राइट है, राइट साइड से। और क्या? इंजन ऑयल चेंज करना है, बस हो गया, बाकी सब। तो फ्रेंड्स अभी हम निकल चुके हैं वंदना बजाज से घर की तरफ। और ये हमारा भाई हनु फिर से आज हमको लेने आए हैं। तो चलिए चलते हैं और मज़ा लेते हैं इतने अच्छे मौसम का। तो फ्रेंड्स मैं अभी घर आ चुका हूँ, चलते हैं रूम में। तो अब मैं आपको मिलता हूँ बाद में। तो फ्रेंड्स अभी मैं नीचे जा रहा हूँ, विक्की भैया का फ़ोन आया था, वो नीचे खड़े, तो नीचे चलते हैं। और अभी मैंने इंस्टाग्राम में एक रील शेयर किया है, तो प्लीज़ जाके मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कीजिएगा और रील ज़रूर देखिएगा। म्यूज़िक वीडियो शेयर किया है। विक्की भैया के घर आ गया, सामने गोलू भैया भी मिल गए यहाँ। तो अभी हम फिर से आ गए हैं रायपुरा, उस दिन जहाँ गुपचुप खाने आए थे, रायपुर चाट कॉर्नर। तो चलिए गुपचुप खाते हैं। तो हेलो एवरीवन, फिर से आज एक नई दिन की शुरुआत हो चुकी है। और मैं बस अभी सो के उठा और चाय भी पी लिया। अब बस ऐसे ही बाहर जा रहे हैं, कुछ खाएंगे और गाड़ी में पेट्रोल डलाना था। तो चलिए चलते हैं बाहर। तो गाइस हम निकल चुके हैं और आज भी इतना बढ़िया मौसम है ना, बादल छाए हुए हैं, बहुत ही बढ़िया मौसम एकदम। धूप नहीं है, गर्मी वर्मी भी नहीं लग रहा है आज। मुझे बारिश वारिश का मौसम बहुत ज़्यादा पसंद है। चलिए ये पेट्रोल पंप आ गया है, जाके पेट्रोल डलाते हैं। तो पेट्रोल डलवा रहे हैं, तो चलते हैं। तो गाइस अभी हम आ गए हैं राजू होटल पोहा खाने के लिए। ये राजू होटल, अब चलते। तो ले लिया है पोहा।
नाश्ता कर लिया है, अब निकलते हैं घर की तरफ। तो अभी हम आ चुके हैं घर, चलते हैं ऊपर।